कंपनी का तुलसी सीसी तुलसी हनी सिरप है। इसके कंपोजिशन देखते हैं। कुछ का मूल 70 mg, यस की मूल 70 mg, 10 का मूल 40 mg, सोमलाटा 40 mg, विशाखा 40 mg, कुशथाई 30 mg, दालचीनी 20 mg, मिश्री 20 mg, कपूर सिंह 20 mg, काठो 30 mg, तुलसी 15 mg, जीवंती 10 mg, इलायची 10 mg, नागमोर 10 mg, अदंग 10 mg सिरप ऐसा ऐड किया जाता है। ये 100 ml की बोतल है। इसकी यूजेस देखते हैं। खून दर्द, सूखी खांसी, सायुक खांसी में लाभकारी है। पुरानी व कठिन खांसी, अनफी दम में लाभकारी है। गले की खराश के लिए, गला बैठना या दूर में लाभदायक है। कफ को पतला करने के लिए गुणकारी है। इसकी MRP 99 है। नेट कंटेंट 100 ml है। इसके डोजेज देखते हैं। चिल्ड्रन को 1 चम्मच 2 से 3 टाइम दे सकते और एडल्ट 2 चम्मच 2 से 3 टाइम देना है।